अस्सलाम वालेकुम गाइस, लवली बर्ड्स एवरेज से मोहम्मद फराज बात कर रहा हूँ। गाइस आज का हमारा टॉपिक है बॉक्स कैसे इंस्टॉल करें। ये एक सैंपल मैंने आपको लगा के दिखाया है और ये द्वार पे आप तार लगी देख रहे हैं। हर 1.5 फुट के वाई पे आपने स्टील का किल लगाना है ताकि हमारा बॉक्स हिले ना, तार लूज़ ना हो। और ये बॉक्स हैं 35 इंशाल्लाह आज हम इंस्टॉल करेंगे और ये गाइस इंस्टॉल कर दिए हैं। अब आप देखें किस खूबसूरत तरीके से लगाए गए हैं। ये जोड़ा जोड़ा करके इसलिए लगाया है, इसमें गैप छोड़ना पड़ता है। इसके राइट और लेफ़्ट में एक दरवाज़ा होता है, वो आपने लगा के दोनों तरफ गैप छोड़ना होता है ताकि आपने कोई अंडे फेरने हैं, अंडे चेक करने हैं, कोई बच्चे को चेक करना है या इधर का बच्चा दूसरे बॉक्स में डालना है। ठीक है गाइस, ये तरीका है बॉक्स लगाने का। आपने इस तरीके से लगाना है और ये तरतीब है। राइट लेफ़्ट दोनों तरफ इसका दरवाज़ा लाजमी आपने रखना है और गैप छोड़ना है। तो गाइस ये लग गए हैं, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।